नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल टेक्निकल सर्चर में। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तों कभी-कभी क्या होता है, हमारी एक ईयरफोन में आवाज़ आने लगती है और दूसरी में नहीं आने लगती है। तो दोस्तों आप समझते हो कि हमारी ईयरफोन खराब हो चुकी है, लेकिन दोस्तों हमारे साथ ऐसा नहीं होता है। उसके लिए दोस्तों मैं आपको एक धमाकेदार सेटिंग बताने वाला हूँ। आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल को ओपन करना है और उसकी सेटिंग को चलाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च बार में सर्च करना है मोनो ऑडियो। दोस्तों जैसे आप यहाँ पर मोनो ऑडियो को सर्च करेंगे तो दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस खुल जाएगा। और दोस्तों सबसे पहले आपको इसको इनेबल करने को बोलेगा, लेकिन आपको इनेबल नहीं करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको लेफ्ट राइट का ऑप्शन दिख रहा होगा। अब दोस्तों अगर आपका यह बार आपको बीच में है तो दोस्तों आप समझ जाना कि हमारी दोनों ऑडियो सही है। और अगर ये आपको ऐसा पता है इनेबल करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। अब आपका ये बार ग्रीन बार सा अगर लेफ्ट पर है तो दोस्तों आपकी लेफ्ट वाली ईयरफोन में आवाज आएगी। अगर ये बीच में है तो आपकी ये दोनों आवाज में आएगी, दोनों ईयरफोन में। तो दोस्तों अगर आपकी एक ईयरफोन में आवाज आ रही है तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपनी मोनो ऑडियो को एक बार देख लें कि वह किस कंडीशन में है, और इस प्रकार से आप अपनी ईयरफोन की आवाज को ठीक कर सकते हो। दोस्तों कैसे लगे आपको ये धमाकेदार सेटिंग, कमेंट करके जरूर बताना।